कासिम रजार, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। साथ तो देख पा रहे हैं एक्टिवा 125 है और ये BS4 वाला वर्जन है दोस्तों। इसमें दिक्कत आ चुका है, गाड़ी में दिक्कत है। इस भाई ने कहीं पर वायरिंग डलवाया है इस गियर बॉक्स का, तो इसका साउंड है किस तरह से वो हम बताएंगे आपको। यहाँ पर चाबी को ऑन करेंगे इस तरह से और आपको हम यहाँ पर सेल्फ स्टार्ट मार के बताएंगे। तो गाड़ी स्टार्ट कंडीशन में देख पा रहे हैं इस तरह से कोई तरह का साउंड नहीं है। यहाँ पर हम आवाज़ सुनाएंगे आपको। आवाज़ सुनने में आ रहा होगा। यहाँ पर गाड़ी को ऑफ कर देते हैं। तो दोस्तों बहुत ज़्यादा साउंड करता है ये चलने में, और प्लस जो है चढ़ा के ऊपर अगर डाउन में है गाड़ी और थोड़ा सा एक्सीलेटर लेते हैं तो गाड़ी हमारा खरखर खरखर अंदर से साउंड करता है। तो क्या दिक्कत है इसके अंदर वो हम आपको बताएंगे। किसी मैकेनिक ने इसका जो है 6 का 6 वायरिंग चेंज किया है। इसका अंदर जो गियर बॉक्स के अंदर वायरिंग होता है, यहाँ पर दिखाते हैं आपको क्या है। इस गियर बॉक्स के अंदर जो है 6 वायरिंग लगता है और सारा वायरिंग चेंज किया किसी ने। चेंज करने के बाद इस तरह का इशू हो गया है और इसका साउंड नहीं जा पा रहा है। तो इस भाई ने मेरे पास गाड़ी लेकर आया है और इसको प्रॉब्लम मैंने देखा तो गियर बॉक्स के अंदर से ही है। वायरिंग चेंज करने से नहीं होता है दोस्तों, उसमें जो है प्रॉब्लम कुछ रहता है। वायरिंग डैमेज होने के बाद जो है कट जाता है पार्ट, उसका जो हमारा पिनियन वगैरह रहता है, तो दांत कटने के बाद इस तरह से इशू हो जाता है। यहाँ पर हम आपको बता देंगे, यहाँ महसूस आप कर सकते हैं इस तरह से। टायर को इस तरह से उल्टा घुमाएंगे हम, तो सुनने में आ रहा होगा। ये हमारा जो है पिनियन का आवाज़ है। सीधा घुमाएंगे तो हमारा पता नहीं चलेगा, हल्का आवाज़ करेगा। यहाँ आप ध्यान दीजिएगा इस तरह से, देख पा रहे होंगे। तो दोस्तों इस तरह उल्टा घुमाएंगे हम तो ये पूरा घर घर आता है। यहाँ पर सुना दे आपको, सुनने में आ रहा होगा। तो क्या होता है, जो दांत हमारा कट जाता है तो हमारा एक दूसरे में अटैच सही से नहीं होता है, तो इस तरह का इशू हो जाता है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, ये जो है सारा टायर को भी खोल लेते हैं और गियर बॉक्स को पूरा तरह से पैनल को बाहर ले लेते हैं। सारा कुछ ओपन करके आगे का आपको बताते हैं दिक्कत किस तरह का है इसके अंदर। तो यहाँ पर जो है सारा कुछ ओपन कर चुके हैं दोस्तों। वीडियो लंबा हो जाता है इसीलिए हम ओपन करके बता रहे हैं। तो यहाँ पर जो है इसका बोल्ट भी है सारा 10 नंबर का हम ओपन कर चुके हैं और डायरेक्टली आपको लाइव बताएँगे दिक्कत क्या चीज़ में है इसके अंदर और क्यों साउंड कर रहा है। यहाँ से हम गियर बॉक्स को इस तरह से बाहर ले लेंगे। ये सारा हमारा ओपन हो चुका है, तो यहाँ से हम कंप्लीट बाहर निकालेंगे। यहाँ पर देख पा रहे हैं हमारा निकल चुका है। तो इसमें दिखा दें आपको, जितना भी वायरिंग है सारा नया डाला गया है। यहाँ पर देख पा रहे हैं अगला बोल रहा था वायरिंग सारा चेंज किया गया है, उसके बाद भी प्रॉब्लम नहीं जा रहा है। ये जो है हमारा इस तरह से यहाँ पर अटैच रहता है यहाँ पर, और यहाँ पर दिखा दें आपको इस तरह से। तो यही गरारी जो है हमारा आवाज़ करता है। यहाँ पर दिखा दें आपको बाहर निकाल के इस तरह से। तो ये जो है हमारा, इसमें प्रॉब्लम क्या आता है वो हम आपको बताएंगे। प्रॉपर तरह से यहाँ साफ़ कर लेते हैं। तो इस जगह पे देख पा रहे हैं पूरा दांत जो है इसका कटा हुआ है। यहाँ से यहाँ पर देख पा रहे होंगे पूरा तरह से निशान भी हो गया है कट के। सारा दांत आपको दिखा दे। यहाँ पर ये वाइट टाइप के दिख रहा है, यहाँ पर खांचा हो गया है, शायद आपको कैमरा में नज़र आ रहा होगा। तो इस तरह से ये जो है हमारा डैमेज हो चुका है। और दूसरा ये है हमारा, तो ये भी हमारा जो है कट चुका है। यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये जो है कट जाता है दोस्तों। एक दूसरे में जो है ये प्रॉपर तरह से वर्किंग नहीं कर पाता है और साउंड करता है। तो यहाँ पर इस गरारी को भी हम चेक करेंगे जो हमारा आउटपुट है यहाँ, तो इसमें भी निशान है थोड़ा थोड़ा, और इसको भी निकाल लेते हैं। तो यहाँ भी हम चेक करेंगे इसको। ये जो है पूरा हद तक सही लग रहा है, इसमें कोई तरह का निशान नहीं है, ये प्रॉपर तरह से सही है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे दोस्तों, इसको जो है इसमें भी थोड़ा थोड़ा निशान आपको मालूम पड़ रहा होगा, यहाँ पर देख पा रहा होगा इसमें, पर ये हमारा चलने का चांसेस में है। तो इसको हम चला देंगे
तो यहाँ पर हम चेंज करेंगे इस दोनों पार्ट को। ज़्यादातर यही डैमेज होता है ये दोनों, तो ये दोनों को हम चेंज करेंगे। तो दोस्तों इसको जो है होंडा का ओरिजिनल डालना पड़ेगा। जो भी पार्ट लगाएं गाड़ी के अंदर तो ओरिजिनल पार्ट लगाना है। तो इसको जो है हम नया डालेंगे इसके अंदर। बता दें आपको, ये हमारा जो है नया वाला है। तो यहाँ पर दिख पा रहा होगा आपको, यहाँ पर लिखा गया है गियर क्वांटर 51 तीत। तो इसमें जो तीत होता है यहाँ पर, ये जो इसका दांता होता है 51 होता है। तो इसमें जो लिखा गया है तो गियर क्वांटर 51 तीत वाला है और ये जो है सेम रहता है। तो ये जो हमारा गियर क्वांटर है और यहाँ पर जो है सापट क्वांटर है। ये सापट है छोटा वाला, जो हमारा ये वाला है। तो इसको खोल के आपको लाइव बताएंगे किस तरह से इसमें है नहीं है और कितना कटा हुआ है। यहाँ नया वाला देख के आपको मालूम पड़ेगा। तो इसको हम यहाँ से ओपन कर लेते हैं इस तरह से। इस तरह से जो है यहाँ पर ओपन कर लेते हैं। ये है हमारा एयर शाफ्ट जो है ये वाला है। तो यहाँ से हम निकाल लेते हैं। तो कंपनी का चीज़ रहता है दोस्तों, पूरा सेफ्टी से आता है। तो यहाँ पर आपको दिखाएं इसका लुक। तो यहाँ पर दिख पा रहा होगा, इस तरह से ये होता है। ये हमारा पुराना वाला है। तो यहाँ पर दिखाते हैं आपको, इसमें सारा पीस कट चुका है और इस तरह से ये हमारा है। दूसरा ये जो है हमारा गियर काउंटर जो है, इसको भी ओपन करेंगे यहाँ पर और इसको भी दिखाएंगे आपको इसका किस तरह से ये है। तो ये जो हमारा टेप लगा रहता है यहाँ पर, इस तरह से ओपन कर लेते हैं। तो ये है हमारा गियर काउंटर। इसको भी हम बाहर की ओर निकाल लेते हैं। यहाँ पर फाड़ लेंगे इस तरह से प्लास्टिक को। ये है हमारा 51 तीत का है। ये भी हमारा सेम है। तो यहाँ पर हम गिनती कर चुके हैं, पर एक बार आपको बता दें, यहाँ पर देख पा रहे होंगे पूरा तरह से। और इसको हम लगाएंगे और इसको लगाने के बाद देखेंगे हमारा साउंड में कितना बदलाव होता है। तो ये दोस्तों यहाँ पर दिखा दें आपको, इस तरह से देख पा रहा होगा। इसका दांत में इसमें डिफरेंट हो गया है, ये कट के पतला हो चुका है, मगर ज़्यादा ये कटा हुआ है। तो इसको फटाफट लगाते हैं। तो इस नया वाला को हम लगाएंगे दोस्तों। इस तरह से रहता है। तो यहाँ समझ लेना आपको, ये दोनों साइड से बराबर रहता है। तो लिखा वाला हिस्सा हम बाहर करेंगे और ये कट जो है हमारा अंदर की ओर रहेगा। तो यहाँ पर इस तरह से इसको अटैच करेंगे। इस तरह से देख पा रहे होंगे और ऊपर तरह से। और यहाँ पर जो है, यहाँ पर आराम के साथ इसको हम अटैच कर लेंगे। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं लग चुका है और इसको हम इस तरह से प्रेस करके घुमाएंगे। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं प्रॉपर तरह से हमारा वर्क कर रहा है। पर इस तरह से उल्टा भी घुमा रहे हैं तो कोई तरह का साउंड नहीं कर रहा है यहाँ पर। तो दोस्तों इसको जो है फटाफट फिटिंग कर लेते हैं। पूरा तरह से कंप्लीट करने के बाद आगे को बताते हैं इसका साउंड कैसा है नहीं। यहाँ पर जो है मुकम्मल तरह से सारा हम फिट कर चुके हैं। क्लच और गियर ऑयल वगैरह सारा कुछ डाल चुके हैं। पूरा तरह से मुकम्मल हो चुका है गाड़ी। और गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, उसको कि हमारा साउंड में बदलाव है या अच्छा हुआ कि नहीं हुआ। तो गाड़ी को यहाँ स्टार्ट कर लेते हैं इस तरह से। चाबी को ऑन करेंगे और सेल्फ को स्टार्ट मारेंगे। गाड़ी स्टार्ट कंडीशन में देख पा रहे हैं। इसको चला के चेक करेंगे। गाड़ी को रोड पे ले लेते हैं। चला के चेक करेंगे। यहाँ पर जो है मुकम्मल तरह से काम हो चुका है। परफेक्ट तरह से हमारा गाड़ी, कोई साउंड नहीं दोस्तों। गियर बॉक्स एकदम पानी के जैसा हो गया। परफेक्ट तरह से चल रहा है गाड़ी। तो दोस्तों इस तरह से टेक्निकल वीडियो हम डालते रहते हैं अपने चैनल में। वीडियो अच्छा है, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारा बेल आइकन ऑन करो ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुँचते रहे। आज तक की वीडियो यहीं करते हैं।